कोरोना वायरस भिखारी थोड़ी है जो इसको ज़्यादा पैसा देंगे तो वो शांत हो जाएगा, जिसकी वजह से बढ़ाया जा रहा है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि भाई अब कोरोना वायरस है तो 50 रुपया करने से थोड़ी कोरोना वायरस कम जाएगा। जिसको ज़रूरत है वही आता है, कितना कम कर लीजिएगा, ज़रूरत है वो आएगा ना, 10 लगे 50 लगे। लेकिन इसको टिकट को किराया बढ़ाने से कोरोना वायरस इस पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं हो सकता है। कोरोना वायरस के कारण बढ़ा दिया, भीड़ हटाने के लिए ये बोल रहे हैं, इस तरह से नियम बनाया कि भीड़ नहीं लगेगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं रिपब्लिकन न्यूज़ और मैं हूं शुभम कुमार। कोरोना वायरस को लेकर पूरे भारत में हाई अलर्ट जारी है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में हालांकि अभी तक एक भी कोरोना वायरस का पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं आया है, पर राज्य सरकार ने इसे महामारी घोषित कर दिया है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में जितने भी स्कूल कॉलेज हैं जहां पे ज़्यादा भीड़ भाड़ लगते हैं, उन सब जगहों को भी 31 मार्च तक बंद कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें रेलवे के द्वारा बिहार में कुल 12 स्टेशन जंक्शन हैं जहां पे सबसे ज़्यादा भीड़ होता था। उन जगहों पे प्लेटफॉर्म टिकट जो पहले 10 रुपये में मिलती थी, अब उसे 50 रुपया कर दिया गया। इसी को लेकर आज हम पटना जंक्शन पहुंचे हैं और यहाँ पे लोगों से जानते हैं कि उनका क्या कहना है। जो प्लेटफॉर्म टिकट पहले 10 रुपये में मिलता था, अब वो 50 रुपये में मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं हम प्लेटफॉर्म पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे कुछ लोग हैं, हम उनसे जानते हैं। भैया क्या नाम है आपका? कुर्बान अली। कुर्बान अली, कल से जो प्लेटफॉर्म टिकट 10 रुपये में मिलता था वो 50 रुपये बढ़ाने जा रहा है, पता है इसके बारे में? जी मुझे तो पता नहीं है, लेकिन सही नहीं है। ये सही नहीं है? नहीं, क्योंकि इकोनॉमी की महंगाई इतना बढ़ गया, आदमी के लिए पैसा का तंगी है, तो आदमी अगर ज़्यादा भी इन्वेस्ट करता है तो उसके लिए उसको खलता है कि भाई हमको ज़्यादा पैसा लग गया। तो ये तो कोरोना वायरस को देख के किया जा रहा है ना, क्योंकि जिस तरह फैल रहा है, अब यहाँ ज़्यादा भीड़ भाड़ रहेगा तो एक दूसरे से फैलता है ये। तो कोरोना वायरस से उससे इससे पैसे से क्या लेना देना? कोरोना वायरस भिखारी थोड़ी है जो इसको ज़्यादा पैसा देंगे तो वो शांत हो जाएगा, जिसकी वजह से बढ़ाया जा रहा है। सरकार कह रही है कि प्लेटफॉर्म टिकट का दाम बढ़ेगा तो यहाँ भीड़ कम होगा। नहीं, ऐसा मुझे तो नहीं लगता कि भीड़ कम होने का। भीड़ आदमी का ज़रूरत के लिए प्लेटफॉर्म पर आता है और जाता है, उसके लिए आप ज़्यादा पैसा वसूलेंगे, इसका कोई माने नहीं हुआ। क्या लग रहा है कि सरकार अपनी जेब भर रही है? ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते, सारा पब्लिक कह सकता है, ज़्यादा अकेले के डिसीजन देना उचित नहीं है। आपका नाम क्या है? दयानंद। आपको पता है कल से जो 10 रुपये में प्लेटफॉर्म नहीं पता है? आपको पता है सर? पता तो है। हाँ, तो क्या कहेंगे इस पे? क्या लग रहा है कि इससे कोरोना वायरस से क्या सही रहेगा ये जो डिसीजन लिया जा रहा है? नहीं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि भाई अब कोरोना वायरस है तो 50 रुपया करने से थोड़ी कोरोना वायरस कम जाएगा। यार ठीक है, उसके लिए अलर्ट होता, प्लेटफार्म के बाहर ऐसा सिक्योरिटी होता है कि ज़्यादा भीड़ नहीं हो, जो व्यर्थ जो ज़्यादा समय यहाँ पे 3 घंटा का प्लेटफॉर्म टिकट मिलता है, जो ज़्यादा समय न रहे, उससे क्या है कि प्लेटफॉर्म का भीड़ जो कम जाता है। और 50 रुपया बढ़ाने से थोड़ी है, वो तो गरीब का आदमी जिसका लिए आना है तो उसको 50 दे करके मजबूरी में आना ही पड़ेगा। क्या लग रहा है कि जेब भरना चाह रही है सरकार? नहीं, अब ऐसा वो तो अब सरकार का क्या डिसीजन अब सरकार सोचे, वो तो विशेष हम लोग उतना नहीं। आप क्या कहेंगे कोरोना वायरस को लेके? कल से जो 10 रुपये में प्लेटफॉर्म टिकट मिलता था उसे 50 रुपया कर दिया गया, क्या कहेंगे? ये सही नहीं हुआ, सही नहीं हुआ। सही नहीं हुआ है? क्यों? उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। बाकी सरकार जो कह रहा है कि ऐसी आदत, ये जो सुझाव दे रहा है उसको मानने से होगा। 50 रुपये कर देने से जिसको ज़रूरत है वही आता है, कितना कम कर लीजिएगा, ज़रूरत है वो आएगा ना, 10 लगे 50 लगे, बोझ हम लोगों के ऊपर पड़ेगा ना। परिवार आता है, माँ आती है, बहन आती है, छोड़ने के लिए आते हैं, तो वही है कि क्यों 50 रुपये किया गया? गलत है, गलत है ये, बिल्कुल गलत। तो क्या लग रहा है सरकार जेब भरने के लिए कर रही है? नहीं, लेकिन जेब भरने के लिए, जेब किसका जेब भरेगा? जेब भरेगा तो रेलवे किसका जेब भरेगा? जेब भरेगा तो हमका फ़ायदा है, लेकिन ये पब्लिक का पैसा लेके वो जेब भरने से क्या मतलब? अच्छा, आपका क्या नाम है सर? प्रदीप जी, आप कल से आपको पता होगा कि जो 10 रुपये में प्लेटफॉर्म टिकट मिलता था अब उसे 50 रुपया बढ़ा दिया गया है। कोरोना वायरस को लेकर इस पर क्या कहेंगे? ये तो हमको जानकारी में नहीं है, लेकिन इसको टिकट को किराया बढ़ाने से कोरोना वायरस इस पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये पब्लिक का जेब से जो है अधिक जो है खर्च हो रहा है, तो इससे कोरोना वायरस से इससे कोई लेना देना नहीं। सरकार कह रही है कि जो जगह जहां भीड़ भाड़ है इसके कारण इसे बढ़ाया गया है। भीड़ भाड़ तो होना है, 10 रुपये करेगा तो 50 रुपये करेगा, जिसको आना स्टेशन पे यात्रा करना है पब्लिक को तो वो तो आएगा ही। तो क्या लग रहा है कि सरकार जेब भर रही है इससे बढ़ा कर? ये तो ही हो रहा है, पब्लिक की जेब काटे जा रही है। जो 10 में था उसको 50 पे, तो
कल से जो प्लेटफॉर्म टिकट 10 रुपये में मिलता था अब वो 50 रुपये में मिलेगा, क्या कहेंगे? हो सकता है कोरोना वायरस के कारण बढ़ा दिया। तो ये सही है? सही तो नहीं। सही नहीं है, क्यों? नहीं, भीड़ भड़का हटाने के लिए क्या बोल रही थी, बोलिए। भीड़ हटाने के लिए ये बोल रहे हैं, इस तरह से नियम बनाया कि भीड़ नहीं लगेगा। तो ये सही है? अब क्या कहें, सही है मतलब कि इन्फेक्शन नहीं लगेगा तो सही है ना। देखा आपने, जब हमने पटना जंक्शन पहुंचा और यहाँ पे लोगों से बात की तो आधातर जितने भी लोग थे उनका यही कहना था कि ये गलत फैसला है, इससे परिजन जो छोड़ने आते हैं उनमें कमी नहीं होगी, जो आते हैं वो आते ही रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, नमस्कार। रिपब्लिकन न्यूज़ से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए यहाँ बेल को दबाएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।